ये इस वाले एम्पलीफायर में ये 6283 आईसी खराब थी, तो आज हम ये दूसरे 6283 आईसी लगाएंगे इसमें और देखते हैं इसका साउंड टेस्ट और साउंड इसका चालू हुआ है या नहीं। ये 6283 आईसी हमने लगा दी है। जब भी आप आईसी लगाओ तो ये जो नंबर है हमारे आईसी के नंबर ये अंदर की साइड ही होने चाहिए फ्रेंड्स। ये देखो आप देख रहे हो अंदर की तरफ ही लगती है, इसलिए इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं, चला के देखते हैं। Play by TF Cards.